नमस्कार दोस्तों, मैं जोरावर सिंह स्वागत करता हूं आपका सरदार जी फार्म में। आज हमारे पास बहुत ही प्यारे बच्चे ये जर्मन शेफर्ड के हैं, बुश कोट के, मेल फीमेल दोनों हैं। जो भी लो प्राइस की डिमांड करते हैं, आप बोलते हैं लो प्राइस का जर्मन शेफर्ड दें, चीप रेट में जर्मन शेफर्ड दें, सरदार जी फार्म में उपलब्ध है लो प्राइस का बच्चा। बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी की गारंटी आजीवन हमारी है, नस्ल की जिम्मेदारी आजीवन लाइफ टाइम हमारी रहती है, लाइफ की नहीं। उसी प्रकार आज ये हमारे पास जर्मन शेफर्ड के बच्चे हैं, जबरदस्त डबल कोट के बच्चे हैं। लगभग जो है हैवी पपी हमारे पास है। जो भी लो प्राइस के शौकीन है, ऐसे रेट में हम आपको देंगे कि आप भी अचंभित रह जाएंगे। बहुत ही अच्छे बच्चे, तुरंत नंबर उठाइए, तत्काल कार्य करिए जर्मन शेफर्ड के लिए। जर्मन शेफर्ड हमारे इंडिया में बहुत ही ज्यादा डिमांड रहती है जर्मन शेफर्ड की पालने की। फार्म हाउस पे, घर पे, सभी जगह इसको आप रख सकते हैं। फैमिलियर भी होते हैं, सिक्योरिटी प्लस फैमिली गार्ड भी होते हैं, फैमिली डॉग भी होते हैं। अधिक जानकारी के लिए नंबर दिए और नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं आप। धन्यवाद।